हेलो गाइस, वेलकम बैक टू दिस चैनल। सो आज मैं आपके लिए लेके आ गई हूँ एक और प्रोडक्ट जो कि मैंने अमेज़ोन से ऑर्डर किया था और आ चुका है। ये देख सकते हैं आप, ये है कीबोर्ड और इसके साथ ही बीच में हमें मिल जाएगा माउस भी। तो कीबोर्ड और माउस दोनों मिलेगा। और इस जो कीबोर्ड, इस प्रोडक्ट का नाम है ANT एस्पोर्ट्स KM500 बैकलिट गेमिंग मेम्ब्रेन कीबोर्ड। अच्छा, जो सबसे ज़्यादा इसमें अट्रैक्टिव चीज़ है वो है कि इसमें जो लाइट्स है ना, जो कीबोर्ड के बीच में, वो ज़्यादा अट्रैक्टिव है। तो उस वजह से भी मैंने इसको ऑर्डर किया। आई वांट टू ट्राई दिस टाइप ऑफ कीबोर्ड, क्योंकि इससे पहले मैंने इस तरह का लाइट वाला कीबोर्ड कभी भी ऑर्डर नहीं किया। और ये सारे इसके कार्ड्स वगैरह है, तो बीच में ऐसे मैं आपको कीबोर्ड निकाल के बताती हूँ और देन एंड में मैं आपको इसको पूरा लगाकर सेटअप करके आपको बताऊँगी कि किस तरह से इसकी लाइटनिंग वगैरह वो होती है। तो ये है हमारा कीबोर्ड और इसका जो प्राइस है वो मैं आपको बता देती हूँ। वो है 998 जो है वो उस पे शो, मतलब 1000 लगा लो, 1000 रुपीज़ का ये आपको कीबोर्ड और उसके साथ ही माउस भी दोनों ही मिल जाएगा ₹1000 में। तो आप देख सकते हैं ये है हमारा कीबोर्ड, जो कि क्वालिटी वाइज भी अच्छा है, क्योंकि अभी तो अच्छा है। अब कितनी देर चलती है इसकी लाइट्स वगैरह वो बाद में ही पता चलेगा, बट फ़िलहाल ये बहुत ही अच्छा लगा। बाकी मैं लिंक जो है वो डिस्क्रिप्शन में दे दूँगी, आप उस पर क्लिक करके इसको ऑर्डर कर सकते हैं। मैं आपको इसका फ़ाइनल भी लुक पूरा सेटअप करके बताऊँगी। ये इसकी सारी वायर्स वगैरह है जिसको इसको मतलब पूरा अटैच करने पड़ेगा पूरे सिस्टम के साथ। तो अब मैं आपको फ़ाइनल लुक बताती हूँ। सो दिस इज़ द फाइनल लुक। आप देख सकते हो ग्रीन, ब्लू, रेड, पिंकिश, ये जो है इसके बीच में लाइट्स जो है वो आएंगी आप जैसे ही इसको कर लगाओगे। और देखो माउस के बीच में भी आपको थोड़ी थोड़ी लाइट देखने को मिलेगी। सो अगर आपको ये अच्छी लगी हो वीडियो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा।